अगली खबर कानपुर से, जहां भिवानी से प्रयागराज जा रही कालिंद्री एक्सप्रेस को चौबेपुर के मिराइनी गांव के पास रेलवे ट्रैक धंसने के कारण इमरजेंसी ब्रेक लगाकर रोकना पड़ा। आपको बता दें कि ट्रैक पर अचानक हलचल महसूस होने के बाद ड्राइवर ने यह आपातकालीन कदम उठाया, जिससे ट्रेन करीब 45 मिनट तक खड़ी रही। वहीं घटना की सूचना मिलते ही रेलवे कर्मचारी तुरंत मौके पर पहुंचे और युद्ध स्तर पर ट्रैक की मरम्मत का काम शुरू किया। लगभग 45 मिनट की मशक्कत के बाद ट्रैक को ठीक कर लिया गया, जिसके बाद कालिंदी एक्सप्रेस अपनी आगे की यात्रा के लिए रवाना की गई। इस घटना के कारण यात्रियों को थोड़ी असुविधा का सामना करना पड़ा, लेकिन किसी तरह के जानमाल के नुकसान की खबर सामने नहीं आई है।